अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आ गया हूँ छत पर और अपने कबूतर को खोलने के लिए। मैं अपने सारे कबूतरों को खोल दिया और मेरे ये दोनों कबूतर का जोड़ा लग भी चुका है। ये देखिएगा आप लोग। मेरे पास एक सिराजी नर है, यही वो सिराजी नर है। इसे मैं सेल करूँगा। आप लोग देख लीजिए, जो भाई को लेना है ये वाला सिराजी नर, वो मेरे नंबर पे कॉल करे। मेरे नंबर दूसरा वीडियो में दिया हुआ है, देख लीजिए।